दोस्तों, इस गांव में एक बहुत ही अमीर आदमी आता है और इस गांव के लोगों को एक बहुत ही मुश्किल गेम चैलेंज देता है जिसे कोई पूरा ना कर सके। इस गेम का रूल ये है कि जो भी बंदा इस बॉल को कुछ इस तरह से उछालकर इस बास्केट में पहुंचा देगा, उसे एक चमचमाती कार इनाम में दिया जाएगा। कार की बात को सुनकर गांव के सभी लोग यहाँ आ जाते हैं और एक एक करके इस मुश्किल से गेम को खेलकर कार को जीतने में लग जाते हैं। पर कोई भी बंदा इस गेम को जीत नहीं पा रहा था। तभी ये बंदा भी यहाँ आ जाता है और मन ही मन अपने प्रभु राम से प्रार्थना करता है कि हे राम जी, मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है, मुझे ये गेम जितवा दो जिससे मेरे पास भी एक कार आ जाए। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या ये बंदा इस गेम को जीत पाएगा? पर इसे देखने से पहले आप भी प्रभु श्री राम जी का नाम लेकर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट्स में जय श्री राम जरूर लिखना। और दोस्तों, ये बंदा तो सच में इस गेम को जीत कर कार जीत जाता है। मतलब गजब यार।